नाज़रीन, हैदराबाद में सिंध ऑटोज़ ऐं प्रेस इंडस्ट्रीज़ पारां मोटरसाइकिल की इफ्तिताही तकरीब मुनक़िद कई वई। तफ़सीलात ॾिसंदासीं। हैदराबाद मां सिंध टीवी न्यूज़ जे रिपोर्टर फ़हीम बबर जी हीअ रिपोर्ट। हैदराबाद में सिंध ऑटोज़ इंडस्ट्रीज़ पारां इम्प्रेस मोटरसाइकिल की इफ्तिताही तकरीब मुनक़िद कई वई। मकामी हाल में मुनक़िद कयल तकरीब में डिस्ट्रीब्यूटर्स, डीलर्स ऐं शहरी वॾेरनि में शिरकत कई, जॾहिं त SSP हैदराबाद अदील चांडियो, सिंध ऑटोज़ इंडस्ट्रीज़ जे सरवण अनीस अहमद, मैनेजिंग डायरेक्टर शहजाद अहमद चौहान, डायरेक्टर्स नईम अहमद, अब्दुल समद, मंसूर अली खान, शकील अहमद, अली इश्तियाक ऐं मोहम्मद असद खास मेहमान तौर शरीक थिया। तकरीब में कुलम जरिए 5 खुशनसीबन के मोटरसाइकिलों इनाम तौर ॾिनियूं वयूं। ये इम्प्रेस मोटरसाइकिल लॉन्च की है हमने सिंध ऑटो इंडस्ट्रीज के तहत के बैनर तले, और कोशिश की है कि बहुत अच्छी चीज़ बनाएं। जो दूसरी मोटरसाइकिल बाइक चल रही हैं उनके मुकाबले बहुत अपग्रेड बनाएंगे सर, और कीमत के हवाले से भी कम्पिटेबल है, और इंशाल्लाह अब ये चलेगी, रोड पे आएगी तो आप लोगों को सबको इंशाल्लाह एहसास होगा कि अच्छी चीज़ मार्केट में लाएं। और इन बुरे हालात में जब इंडस्ट्री का इतना बुरा हालत है उस वक्त हमने लॉन्च की है ताकि लोगों को रोज़गार भी मिले और लोगों को एक अच्छा ब्रांड मिले, और इसको हमें भी इस पर खुशी है कि हमने ये लॉन्च की है। और काफ़ी मेहनत के बाद काफ़ी अरसे से हम इस प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे। आज अल्लाह ताला ने हमें ये दिन दिखाया, और इंशाल्लाह ये और जो कीमत हम दे रहे हैं वो इंशाल्लाह दूसरों के मुकाबले बहुत अच्छी और कम्पिटेबल है। कि सबके मुकाबले में हमारा इंजन अच्छा अपग्रेड और इम्पोर्टेड है, बाहर का इंजन है और बेहतरीन इंजन है इंशाल्लाह। सिंध ऑटो इंडस्ट्री की तरफ से मैं डायरेक्टर हूं, और इसकी बाइक में हर तरह की हर खूबी मिलेगी इंशाल्लाह। आप इस्तेमाल करें एक दफ़ा और हमेशा हमेशा के लिए इम्प्रेस हो जाएंगे। मोटरसाइकिल बहुत अच्छी गाड़ी है, म्यारी गाड़ी है, आला क्वालिटी की गाड़ी है। इसमें तमाम आइटम्स आला क्वालिटी के लगे हुए हैं, और चलाने में आपको बहुत मज़ा आएगा। गाड़ी को प्राइस भी बहुत कम है इसकी, आप एक दफ़ा लें और बार बार लेंगे। इम्प्रेस ने जो है वो और सिंध ऑटोज़ इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, और हमने ऐसी तकरीब जो है वो पहले हैदराबाद में नहीं देखी है। बाइक्स भी बहुत शानदार हैं, मैं नोट कर रहा हूं कि यहाँ पे एलॉय रिम्स वाली बाइक्स भी हैं, और दूसरी जो बाइक्स हैं उसमें भी बहुत अच्छा सामान लगा हुआ है। सिंध ऑटोज़ इंडस्ट्रीज़ जे हुआण जो चवण आहे त इम्प्रेस मोटरसाइकिल ॿियनि जे मुक़ाबले में सस्ते अघ ते तमाम शानदार मोटरसाइकिल आहे, जेका हर माण्हू खे पसंदि ईंदी। कैमरामैन नसीब सां गॾु फ़हीम बबर, सिंध टीवी न्यूज़ हैदराबाद।